मैं एक बात पूछ लूँ तुम्हारा, गौर से सुनो। हम डर को बैठी से तुम्हें डर को बैठी सो डरने वाले नहीं हमें। हमारे अजान में टीपू के खून, इस्लाम का खून है, तो सावरकर का खून नहीं है। डरने के वास्ते, डर को भाग जाने के वास्ते हमें डरते नहीं, डरते तो सिर्फ ऊपर वाले से डरते हो। ये हमारा हक है, हमने आजादी, हमारा संविधान देता है, हमने हमारी कानून देता है, डॉक्टर बी.आर.अम्बेडकर भीमराव राम जी का कानून देता, दस्तूर देता, हमारा हक है। हमें आजादी होना लोरी, हमारा हिंदुस्तान आजाद होगा, मगर संविधान से भी आजाद नहीं हो। उसे आजाद करने को कौन? तुम्हें हमारी ताकत, तुम्हें हमारी ताकत दिखा भी चले। बारिश होते हुए भी तुम्हें डरते हुए जगह बैठी, ये बहुत बड़ी नियामत। छोड़ो, अल्लाह उनको हिदायत देता है। 13 लाख इतना ही, एक गली से भी एक औरत भी आ जाती तो बिलाल को हमारा जगह नहीं रहती थी, रहती थी। मगर अल्लाह भी किसी जिसे हिदायत देना, उससे नमाज को बुलाता सो, मस्जिद को भी बुलाता, वजू करो को, मुसल्ले को भी खड़ा था सो। ऐसा रहते हुए भी तुमने बिलाल को कई को बुलाया। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत। अल्लाह जिसे पसंद करता है उसे मुजाहिद बना लेता। कहते हैं सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा की कुर्बानियां ही नहीं, उसमें अल्लाह तुम्हारा भी हिस्सा करता है, जरूर करता है। यकीन ऊपर वाले के साथ रखो, जमीन वाला कुछ नहीं कर सकता। करेंगे, रखेंगे, रखेंगे। ना जान हमारा, ना माल हमारा, सब कुछ छोड़कर एक दिन जाना है। यकीन है, हर जानवर चीज को मौत का मजा चखना है। हर जानवर चीज को मौत का मजा चखना है, चख लेंगे। अगर मुखद्दर में हमारी मौत बिलाल बाग में रही तो बिलाल बाग में ताजम में, अगर मुखद्दर में हमारी मौत बिलाल बाग में रही तो बिलाल बाग में ताजम में। मौत किसी को नहीं छोड़ती, ना वक्त, हमारा डेट ऑफ बर्थ मालूम, डेट ऑफ डेथ किसी को नहीं मालूम। मालूम है लड़ाई जो एनआरसी-एनपीआर सीए के जो खिलाफ है ना, ये लड़ाई हमें जीतना है। ये किसकी बदौलत? आज अब तक में रिजल्ट आता है, किसकी बदौलत? कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक अन्ना उड़गी, स्वेत उड़गी, ये किसकी बदौलत? तुम्हारी बदौलत, तुम्हारी बदौलत। जो बाबे ने अपने घर छोड़ दो, शाहीन बाग एक उठाया, पूरा हिंदुस्तान को उठाकर छोड़ दिया। अगर कहीं शाहीन बाग के बाद जिक्र हो तो किसका मालूम? तुमका किसका? बिलाल बाग का। शाहीन बाग के बाद अगर जिक्र किसी का हुआ तो बिलाल बाग का, बिलाल बाग के शेर ने का, बिलाल बाग के माए का, बिलाल बाग के बहने का। याद रखिए, ये हमारी जीत है।